Mr. Alishan Laftarinum, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट आपका दोस्त रिंगटोन प्रिंसिपल। दोस्तों मैं आपके लिए कोई रिंगटोन वीडियो लेकर आ चुका हूँ। दोस्तों मैं कमेंट आता मिस्टर अलीशान लफ्तारिन्नुम नाम का रिंगटोन बनाना, तो मिस्टर अलीशान लफ्तारिन्नुम नाम का रिंगटोन लेके आ चुका है। फर्स्ट टाइम आए तो एंड तक बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का रिंगटोन चाहिए था, मैं वो कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपनी जेब का वो किसी भी नाम का रिंगटोन चाहिए था, मैं वो कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का रिंगटोन जल्द से बना के दे दूँगा। दोस्तों से पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आपको रिंगटोन सेलेक्ट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मैं वो कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपनी जेब का वो किसी भी नाम का रिंगटोन चाहिए था, मैं वो कमेंट करके बता देना। और अभी तक हमको चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इसी कारण जब हम वीडियो आएंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन होगी, फिर वहाँ जाकर अपने नाम का रिंगटोन जल्दी डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। दोस्तों अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल का लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर अपने नाम का रिंगटोन जल्दी डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन देखा। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दें, वहाँ मेरी ढेर सारी बात हो सकी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Mr. Alishan Laftarinum, please pick up the phone. Mr. Alishan Laftarinum, please pick up the phone. Mr. Alishan Laftarinum, please pick up the phone.